Hi students, this is KD sir from CMM Education. Good morning everybody. Right. Today we are going to do chapter number 15, Economic Development of Social Science. The topics we are going to cover are introduction, that is what is economic development, then the difference between economic progress and economic development, features of developing economy, economic and non-economic activities, and the last one, structure of Indian economy. So students, I will request you all to keep a pen and notebook with you so that you can note down whatever I say, whichever points which are important for the coming board exams. Right? The board exams ke liye jo bhi important lage, main aapko batate rahunga video mein, aur aap use note down kar sakte hain ya aap use baar baar sun sakte hain. Right? Ye aapko kafi help. So watch the video till last. Okay, I will just go slow and steady. ध्यान से सुनिएगा और आपको ये सारे points काम आएंगे. Let's start. Introduction. Economic development का मतलब क्या? Development मतलब वृद्धि, develop होना. अब economic development का मतलब सिर्फ money wise develop होने को economic development नहीं कहते हैं. The definition of economic development is constant increase in national income of a country, increase in per capita income of a country, change in lifestyle of the people or change in the living standard of the people. एक तो national income बढ़ेगा, अगर national income बढ़ेगा तो जो आम आदमी जो है, per capita income का मतलब है per person, तो जो आम आदमी का भी income बढ़ेगा, that is called per capita income, and another is the lifestyle of the people, वो change हो जाएगा. The living standard जो है वो चेंज होगा. This is called economic development. Now, next, the total income of the country is called national income, right? Definition: total income of the country is called national income. Per capita income का देखिए definition दिया हुआ है. National income divided by total population of the country, that is called per capita income. वापस बता रहा हूँ. Per capita income is equal to national income divided by total population of country. Third is lifestyle. Lifestyle देखे, एक जमाना ऐसा था कि इंसान चलते जा रहा था, आज इंसान प्लेन में जा रहा है, उड़ रहा है. This is the lifestyle standard change होते आ रहा है. तो जैसे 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 हम developing country से development country की तरफ बढ़ रहे हैं, the standard of living also changes. That is called lifestyle or living standard of the people. That includes इसमें सारे basic चीज भी आ गए. Facilities like food, clothes, shelter, education, health, services, transportation services, etc. ये सारे basic needs है. ये तो रहना जरूरी है. Right? With the सारे features. Okay? Let's go. Next, the difference between economic growth and economic development. अगर आप dictionary निकाल के देखेंगे, growth और development में बहुत कोई फर्क नहीं है. Same meaning बताएगा. Like in economics, growth and development are two different things. Right? Let us see what is growth and what is development. Increase in monetary growth of nation in a particular period is called economic growth. Right? So that is money wise जो growth होता है उसे बोलते हैं economic growth. लेकिन it refers to the overall development. सारा हर बाजू से standard of living भी अच्छा होना चाहिए, national income भी बढ़ना चाहिए. That is per capita income भी बढ़ना चाहिए. That is called economic development. Next, it is a unidimensional approach which deals with the economic growth of the nation. But it is a multidimensional economic development. क्या है? Multidimensional सब कुछ इसमें लिया जाता है, right? सब basic needs आते हैं कि नहीं, उनका income बढ़ा, self income बढ़ा कि नहीं, ये सारा चीज देखा जाता है. Therefore, it is multidimensional approach. Third one is this is short term process. Development is a long term process. Fourth, it is quantitative because सिर्फ money गिना जाता है. This is qualitative. Quantitative तो आता ही है, साथ में qualitative. Right? Fifth है, increase in national income of developed country is called economic progress. जो developed country है उनका अगर national income बढ़ते जाता है, that is called that is growth. Right? Or growth or economic progress दोनों same है. They will call as economic growth or progress. But increase in national income
of the developing countries is considered as economic development. I hope you understood. ये 3 mark में पूछा जाता है, आप एक एक point एक बार जरा देख लीजिए और आपको इसी तरह लिखना है, right students? तो please note down and please just point wise note कर लीजिए और याद कर लीजिए. Okay, let's go ahead. Features of developing economy. अभी ये developing countries के features क्या क्या होते हैं? There are total 9 features. You have to remember all. ये 3 marks में या 4 marks में पूछा जा सकता है. तो जस्ट इसका ध्यान दीजिए. आप अगर इसका हर एक का मीनिंग और समझ जाएंगे, राइट, कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, तो आप अपने आप ही लिख सकते हैं, क्योंकि कोई इतना हार्ड नहीं है. लेट्स स्टार्ट विद लेस पर कैपिटा इनकम. सबसे पहले डेवलपिंग कंट्री होगा तो वहाँ की आमदनी, वहाँ का इनकम कम होगा. दैट इज कॉल्ड लेस पर कैपिटा इनकम. द नेशनल इनकम ऑफ द डेवलपिंग कंट्रीज लेस व्हाइल द पॉपुलेशन ग्रोथ इज हाई. Right, income is less, but the growth is, population growth is high. So the per capita income remains low, and hence the living standards of the people is also low. Right. Next is population growth rate. ऐसे countries में population growth rate बहुत ज़्यादा होता है. So it is high in the developing countries. Rate of population growth is 2% or more in these nations. Third one. डेवलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर ऑक्यूपेशन. डेवलपिंग कंट्रीज में अगर आप देखें तो देखिए, सबसे पहले इनका जो मेन ऑक्यूपेशन होगा वो होगा एग्रीकल्चर. तो ऑक्यूपेशन इज एग्रीकल्चर इन द डेवलपिंग नेशंस. मोर देन 60% ऑफ द पॉपुलेशन इज डिपेंडेंट ऑन द एग्रीकल्चर फॉर एम्प्लॉयमेंट. नाउ कंट्रीब्यूशन ऑफ एग्रीकल्चर इन द नेशनल इनकम इज ऑलमोस्ट अबाउट 26%. ये 3 point याद रखेंगे, राइट. That is main occupation 60% and third one is 26% in the national income. ये point से आपका ये वाला topic clear हो जाएगा. Fourth है unequal distribution of income. Unequal distribution of income किसे कहते हैं, right? अगर आप ये picture देखें तो देखिए, एक बाजू बहुत कम लोग हैं, एक बाजू है और एक बाजू बहुत ज़्यादा लोग हैं, right? ये unequal हुआ, equally distribute नहीं हुआ. This is what in income also happens. Unequal distribution of income and factors of production are seen in developing countries. वापस बता रहा हूँ, unequal distribution of income and factors of production are seen in developing countries. The concentration of income and the property is seen in the hands of the rich people in the developing economy. Right? उसका ज़्यादा हिस्सा चला जाता है rich people के पास. Therefore, this feature is seen in the developing countries. Next. अनएम्प्लॉयमेंट, ये सबसे बड़ा टॉपिक है. अनएम्प्लॉयमेंट डेवलपिंग कंट्रीज में बहुत बड़ा प्रॉब्लम है. अनएम्प्लॉयमेंट इज काउंटेड एज एन इम्पॉर्टेंट फीचर इन द डेवलपिंग नेशन. इन दिस कंट्री द रेशियो ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट इज अबाउट 3% ऑफ द टोटल लेबर. जितने काम करें उसमें से 3% लोग अनएम्प्लॉयड रहते हैं नौकरी बिना, राइट. दिस कंट्रीज डिफर डिफरेंट टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट आर सीन. इन दिस कंट्रीज अनएम्प्लॉयमेंट में भी टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट है. ये सारा चीज हम नेक्स्ट लेसन में पढ़ेंगे, अगले लेसन में, राइट. फॉर एग्जाम्पल ले लीजिए सीजनल, डिस्गाइज्ड, इंडस्ट्रियल अनएम्प्लॉयमेंट एक्सेट्रा. फिर भी थोड़ा सा पॉइंट आपको समझाता. सीजनल, दोज़ हू आर डूइंग द सीजनल वर्क, काइट मेकिंग, अम्ब्रेला मेकिंग, ये सारे लोग हैं सीजनल वाले. 3 लोग कुछ साल के कुछ पीरियड में अनएम्प्लॉयड रहते हैं. डिस्गाइज्ड, जहाँ 4 जन की जरूरत है, अगर 2 extra लोग भी वहाँ काम करते हैं, टू पीपल आर कॉल्ड डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयड. और रही बात इंडस्ट्रियल अनएम्प्लॉयमेंट, जब भी कोई चेंज आता है, मॉडर्नाइजेशन आता है, तो बेचारे जो पुराने वर्कर्स है वो अनएम्प्लॉयड हो जाते हैं. दैट इज कॉल्ड इंडस्ट्रियल अनएम्प्लॉयमेंट. मोर ओवर द पीरियड ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट इज वेरी लॉन्ग इन दिस कंट्री. फुलफिल देयर पॉवर्टी ऑल्सो इज द इम्पोर्टेंट फीचर इन द डेवलपिंग इकोनॉमी. पीपल हु आर नॉट एबल टू, राइट, fulfill their basic needs like roti, kapda or makan, right, food, shelter and clothes. Baki iske alawa health hai, education hai, ye sara bhi unko nahi milta hai. So they are considered as poor. They are considered as poor. In developing nation, the poor people constitute 1/3 of the total population. Aap samajh rahe ho? 1/3 of the, agar
वह थ्री लोग हैं तो उसमें वन पुअर होता है, दैट इज वन थर्ड ऑफ द टोटल पॉपुलेशन। नाउ नेक्स्ट अगर देखें तो डुअल इकोनॉमी, ये डुअल इकोनॉमी कहाँ होता है? देखिए डेवलपिंग कंट्रीज में अगर आप देखें तो एक बाजू बुलक कार जाता है और एक बाजू फरारी गाड़ी जाती है, राइट, मर्सिडीज फरारी। तो ये देखिए मैच नहीं हो रहा है, यहाँ अभी भी दोनों चल रहे हैं। गांव में अभी डेवलपमेंट हुआ नहीं है और सिटी काफ़ी डेवलप हो चुका है। दिट इज कॉल्ड डुअल इकोनॉमी। द इकोनॉमी ऑफ अ डेवलपिंग कंट्री इज बेस्ड ऑन डुअल इकोनॉमी और मिक्सड सिस्टम। ऑन वन साइड द बैकवर्ड फार्मिंग, ओल्ड मशीनरी, ऑर्थोडॉक्स सोशल स्ट्रक्चर, ये सारा देखने मिलता है विलेजेस में। बट एट द अदर साइड इन द सिटीज दे हैव मॉडर्न इंडस्ट्रीज, न्यू प्रोडक्शन प्रोसेस, सोफिस्टिकेटेड लाइफ स्टाइल, दिस ऑल आर सीन इन दिस सिटीज एंड दिस इज कॉल्ड एज डुअल इकोनॉमी। ओके नेक्स्ट, इनसफिशियंट इंफ्रास्ट्रक्चर। इनसफिशियंट इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब बताता हूँ कि आपको जो फैसिलिटीज चाहिए, राइट, जैसे है कम्युनिकेशन है, एजुकेशन है, ट्रांसपोर्टेशन है, डेवलपिंग कंट्रीज में ये सब लैक होता है, मतलब कम होती है, राइट, इसकी कमी होती है। दे आर कॉल्ड इनसफिशियंट इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज, दैट इज वापस बता रहा हूँ, एजुकेशन, ट्रांसपोर्टेशन, कम्युनिकेशन, इलेक्ट्रिसिटी, हेल्थ, इंश्योरेंस, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो दीज फैक्टर्स और दीज थिंग्स हिंडर्स मतलब ऑब्स्ट्रैक्ट द डेवलपमेंट ऑफ द नेशन। नेक्स्ट इज फॉर्म ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड। द डेवलपिंग कंट्रीज मेनली एक्सपोर्ट एग्रो प्रोडक्ट्स एज वेल एज फार्म प्रोडक्ट्स। सही बात है, क्योंकि वो टोटली बेस्ड ऑन एग्रीकल्चर है तो उनके पास प्रोडक्ट्स भी एग्रीकल्चर बेस्ड होंगे, तो इसको वो एक्सपोर्ट करते हैं। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ है, इंटरनेशनल कंट्री है, इसमें मार्केट में आपका इसका दाम कम मिलता है, इसका जो रेट है वो कम होता है, बिकॉज दे डिमांड अ लो रेट। ऑन द अदर साइड हमको क्या करना है, डेवलपमेंट के नाम पे मशीनरीज मंगाते हैं, राइट, मॉडर्न मशीनरीज मंगाते हैं, लेकिन ये मशीनरीज काफ़ी कॉस्टली होते हैं, तो देयर फॉर द इम्पोर्ट इज हायर देन द एक्सपोर्ट। तो ये क्या हो जाता है, हमारा जो इंटरनेशनल ट्रेड है बैलेंस नहीं है, एंड हेंस द कंडीशंस ऑफ फॉरेन ट्रेड आर एडवर्स इंक्रीजिंग फॉरेन डेब्ट। अब इसे ध्यान से पढ़ लीजिए। नेक्स्ट, इकोनॉमिक एंड नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज, ये हम आपको इसमें बहुत अच्छी तरह से देखिए। एक टीचर है, एक टीचर जो अपने स्कूल में पढ़ाती है तो उसे सैलरी मिलता है, तो एनीथिंग डन टू अर्न मनी और require wealth is an economic activity. A teacher teaching in the school is an economic activity. But the same teacher goes home and teaches her son, then it is a non-economic activity. क्योंकि वो अपने son से fees नहीं लेते हैं. So this is called non-economic activity. So the activities are done for free are called non-economic activities. Non-economic activities are done for reasons not to earn money, such as religion, friendship, etc. Right? Next, structure of Indian economy, various structures are there. There are three mainly. They are primary, secondary and service sector. Primary में आप क्या क्या आता है ये हम जरा देखेंगे, right? Secondary में वैसे ही, और हम सर्विस सेक्टर में, तो ये तीनों को हम अभी एक्सप्लेन करते हैं। चलो प्राइमरी में एग्रीकल्चर एंड एग्रीकल्चर रिलेटेड प्रोडक्ट्स और एक्टिविटीज सच एज कैटल रियरिंग, कैटल ब्रीडिंग, फिशिंग, पोल्ट्री फार्मिंग, कलेक्शन ऑफ फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स एक्सेट्रा आर इंक्लूडेड इन द प्राइमरी सेक्टर। समझ गए आप लोग, प्राइमरी सेक्टर में ये सारे नेचुरल थिंग्स हैं जो नेचर से हमको मिलते हैं वो अब इंक्लूड होते हैं प्राइमरी सेक्टर में। इसमें कोई भी मैन मेड चीज नहीं है, एग्रीकल्चर ले लीजिए, कैटल रियरिंग ले लीजिए, कैटल ब्रीडिंग ले लीजिए, फिशिंग ले लीजिए, पोल्ट्री ले लीजिए, ये सारा नेचुरल है। नेक्स्ट है सेकेंडरी सेक्टर। सेकेंडरी सेक्टर ऑलमोस्ट मैन मेड है, जैसे स्मॉल एंड लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज, फैक्ट्रीज, कंस्ट्रक्शन, इलेक्ट्रिसिटी, गैस एंड वाटर सप्लाई, एटसेट्रा आर इंक्लूडेड इन दिस सेक्शन। दिस सेक्टर इज ऑल्सो एक्नोलॉज एज इंडस्ट्रियल सेक्टर, इसीलिए इसे क्या कहा जाता है, इंडस्ट्रियल सेक्टर। वेयर फ्रॉम पिन टू गाइगेंटिक मशीन, पिन से लेके बड़े से बड़े मशीन को यहाँ मैन्युफैक्चर या तो प्रोड्यूस किया जाता है। नाउ थर्ड इज सर्विस सेक्टर। सर्विस सेक्टर में अगर देखो उसमें कोई प्रोडक्ट नहीं होता है, एक डॉक्टर ले लीजिए, एक एसी रिपेयरर ले लीजिए, एक टीचर ले लीजिए, ये अपना सर्विस देते हैं, प्रोडक्ट नहीं बेचते हैं, दे आर कॉल्ड सर्विस सेक्टर। इंश्योरेंस ले लीजिए, तो डिफरेंट सब सर्विसेज आर इंक्लूडेड इन दिस सेक्शन। सर्विसेज लाइक ट्रेड, बैंकिंग, कम्युनिकेशन, एयरवेज, एजुकेशन, हेल्थ, इंश्योरेंस एक्सेट्रा आर इंक्लूडेड इन
आई होप यू अंडरस्टूड। अगर आपको ये प्राइमरी सेकेंडरी और सर्विस सेक्टर में कोई डाउट है प्लीज राइट टू मी, कमेंट्स में लिखिए, मैं आपको और अच्छी तरह से समझाने की कोशिश करूँगा। ओके नेक्स्ट। नॉर्मली अगर अभी इसका कंक्लूजन देखते हैं, नॉर्मली प्राइमरी सेक्टर डोमिनेट्स इन द डेवलपिंग इंडस्ट्रीज। मैंने जैसे बताया एग्रीकल्चर ये नेचुरल है राइट, और हमने पहले भी पढ़ चुके हैं कि डेवलपिंग कंट्रीज में 60% पीपल एग्रीकल्चर पर डिपेंड है। तो दिस इज प्राइमरी सेक्टर डोमिनेट्स इन द डेवलपिंग कंट्रीज, आपको ये ऐसा याद रखना है। एंड सेकेंडरी एंड सर्विस सेक्टर डेवलपिंग आर डोमिनेटिंग इन द डेवलप्ड कंट्रीज। वही है जगह पे अगर आप देखो डेवलप कंट्रीज में सेकेंडरी दैट इज इंडस्ट्री एंड सर्विस सेक्टर्स आर डोमिनेटिंग। नाउ एज देयर इज राइज इन द डेवलपमेंट ऑफ द कंट्री देन द सिग्निफिकेंस ऑफ द प्राइमरी सेक्टर डिक्रीजेस इन कंपैरिजन टू द सेकेंडरी एंड द सर्विस सेक्टर। नाउ जैसे जैसे कंट्री डेवलपमेंट की तरफ बढ़ती है उनका जो प्राइमरी सेक्टर है वो डिक्लाइन मतलब कम होते जाता है और इंडस्ट्रियल दैट इज सेकेंडरी सेक्टर और सर्विस सेक्टर राइज होता है। और ये चीज हम इंडिया में देख सकते हैं, इंडिया इज ऑन द डेवलपमेंट ऑफ इंडिया इज ऑन द पाथ ऑफ द डेवलपमेंट एंड देयरफॉर नाउ इट कैन बी कंसिडर्ड एज ए बेस्ट एग्जाम्पल फॉर दिस राइट। प्राइमरी सेक्टर कम हो रहा है और इंडस्ट्रियल और सर्विस सेक्टर इसमें बढ़ रहा है। आई होप आप लोगों को सब समझ पड़ा, आई होप यू अंडरस्टूड वॉट एवर आई एक्सप्लेन। अगर आपको कोई डाउट है या क्वेरी है तो प्लीज़ राइट टू मी, और प्लीज सब्सक्राइब करना भूलिए नहीं, शेयर करना भूलिएगा नहीं, सो दैट मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स गेट बेनिफिट ऑफ दिस। और मेन पर्पज इज फॉर दो स्टूडेंट्स हु कैन नॉट अफोर्ड ट्यूशन क्लासेस, हु कैन नॉट अफोर्ड गुड स्कूल्स राइट, तो उन लोगों के लिए ये मददगार रहेगा। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।